Geeta, please pick up the phone. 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 इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको ये रिंगटोन पसंद आई है, आप भी ऐसा कौन सा भी रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हम पे कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे। आप वहां से इसे इजीली डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है इसे भी ऑल पे सिलेक्ट कर लेना। देखिए इसका अगर फायदा रहता है कि जब भी हम वीडियो डालते हैं तब आप पे नोटिफिकेशन नहीं पहुंचता। तो आप यार ये वाली गलती मत करो, अभी जाओ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।